अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त मैं मौजूद हूँ मस्जिद कॉलोनी में। मस्जिद कॉलोनी लांडी का एरिया है और यहाँ पर मैं कंस्ट्रक्शन साइट पर मौजूद हूँ। यहाँ पर कम्युनिटी सेंटर बनने जा रहा है जो कि मस्जिद कॉलोनी के मकीनों के लिए बनने जा रहा है। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर बड़े पैमाने पर काम हो रहा है। यहाँ पर आप लेबर देख सकते हैं कि लेबर लगी हुई अपने काम में और ये कंटेनर रखा हुआ है। और यहाँ पर कुछ इमरजेंसी फ़ोन नंबर्स लिखे हुए हैं। इन केस अगर यहाँ पर इमरजेंसी होती है तो लोगों ने किस नंबर पर रब्ता करना है। और ये साइट के बाहर के मनाजिर है। आप देख सकते हैं कंस्ट्रक्शन साइट को पूरी तरीके से बैरिकेड किया हुआ है ताकि कोई भी हादसा रोनुमा ना हो। और ये एक शिकायती बैनर लगाया गया है जो कि कम्युनिटी के लिए आवेज़ा किया गया है यहाँ पर। और ये प्रोजेक्ट इंफॉर्मेशन बोर्ड है। इस बोर्ड में प्रोजेक्ट के हवाले से तमाम इंफॉर्मेशन इसमें लिखी हुई है। और इस प्रोजेक्ट को जो फंडिंग वर्ल्ड बैंक की फंडिंग से ये प्रोजेक्ट यहाँ पे हो रहा है। इंशाल्लाह कुछ अर्से बाद मैं आपको इस जगह की दूसरी वीडियो दिखाऊंगा कि यहाँ पर कितने पैमाने पर काम हो चुका है और आप लोग देख सकेंगे कि यहाँ पर क्या क्या तब्दीली आ गई है। तो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।